खांसी ना कभी भी हो सकती है, चाहे सर्दी का मौसम हो या गर्मी का। और जरा सा मौसम में बदलाव क्या होता है, खांसी शुरू हो जाती है जो बहुत ज्यादा इरिटेट करती है। तो आज मैं आपको एक रामबाण तरीका बता रही हूँ जिससे ये दूर हो जाएगी। आपको 1 कप पानी लेना है, आपको चुटकी भर हल्दी लेनी है, मुलैठी लेनी है, अदरक लेना है, 4-5 तुलसी के पत्ते लेने हैं और 1 चम्मच शहद। अब एक बर्तन में आप 1 कप पानी को गर्म करें, उसमें तुलसी के पत्ते और हल्दी डालकर तब तक उबालें जब तक वो आधा न रह जाए। अब इसके अंदर आपको 1 चम्मच शहद डालना है और इसे ठंडा करके आपको दिन में 2 बार पीना है। अगर आपके गले में ज्यादा खराश हो रही है तो आप इसमें ना मुलैठी भी डाल सकते हैं, लेकिन ये एक ऑप्शनल है। और इस नुस्खे को आपको सिर्फ 2 ही बार लेना है, ज्यादा बार ना लें, नहीं तो ये शरीर में गर्मी पैदा कर देगा। आपको ये नुस्खा बहुत ज्यादा फायदा पहुंचाएगा।